अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं बना रही हूँ अपनी बहुत ही प्यारी सी व्यूवर की फरमाइश पर मग केक। अगर आप भी चाहते हैं कि मैं आपकी पसंद की रेसिपी शेयर करूँ तो आप मुझे कमेंट्स में बताइए। मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं आपकी फरमाइश को जल्द पूरा करूँ। तो चलिए चलते हैं आज की रेसिपी की तरफ। सबसे पहले हम एक मग में 4 टेबलस्पून मैदे के डालेंगे। मैदा मैंने पहले से छान कर रखा हुआ था। अगर आप बगैर छाने की चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप तमाम ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद एक बार छान लें। अब मैं डाल रही हूँ 1 टेबलस्पून ऑफ कोको पाउडर, 1/4 टेबलस्पून ऑफ बेकिंग पाउडर और 1 पिंच डाल रही हूँ बेकिंग सोडा के। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ 2 टेबलस्पून ऑफ पाउडर शुगर। ये सब कुछ डालने के बाद हम इसे फॉर्क की मदद से अच्छी तरह मिक्स करेंगे। मिक्सिंग आपकी ड्राई इंग्रेडिएंट्स की जितनी अच्छी होगी आपका केक उतना अच्छा से राइज होगा। अगर आपको लगे कि आपकी मिक्सिंग अच्छी तरह नहीं हुई तो आप इन तमाम चीज़ों को एक बार छान कर दोबारा मग में डाल दें। मिक्सिंग हमारी हो चुकी है। अब मैं इसमें डालूंगी 1 टेबलस्पून ऑफ ऑयल। आप इसकी जगह बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। 1 टेबलस्पून ऑफ क्रीम, आप क्रीम की जगह घर की मलाई भी यूज़ कर सकती हैं। और साथ ही हम डाल देंगे 1 टेबलस्पून ऑफ कंडेंस मिल्क। ये ऑप्शनल है, अगर ये नहीं है तो आप शुगर का क्वांटिटी को बढ़ा दें। और साथ में डाल रही हूँ 1 टेबलस्पून ऑफ मिल्क। ये तमाम चीज़ें मैंने रूम टेम्परेचर की यूज़ की हैं, कोई भी चीज़ मैंने फ्रिज की रखी हुई इस्तेमाल नहीं की। इन तमाम चीज़ों को डालने के बाद हम एक थिक पेस्ट बनाएंगे। स्टार्ट में हमने इसका थिक पेस्ट बनाना है, वो इसलिए अगर हम शुरू में ही इसे ज़्यादा लिक्विडी कर देंगे तो इसमें लम्स बनना स्टार्ट हो जाते हैं। स्टार्ट में थोड़ा ये हार्ड सा लिक्विड पेस्ट बनेगा। और अब हम इसमें मज़ीद 2 टेबलस्पून ऑफ मिल्क ऐड करेंगे ताकि हमारा बैटर स्मूथ सा अच्छा सा रेडी हो जाए। अब मैं इसमें मज़ीद 2 टेबलस्पून मिल्क के डाल रही हूँ और साथ ही 3 to 4 ड्रॉप्स वाइट विनेगर के, जो आम नॉर्मल हम यूज़ करते हैं, ये वो विनेगर है। इन तमाम चीज़ों को डालने के बाद हम इसका एक स्मूथ सा बैटर बनाएंगे। ये बहुत ज़्यादा ना तो पतला हो और ना ही बहुत ज़्यादा थिक, इस टाइप का आपका रेडी हो जाना चाहिए। तो अगर आपको लगे कि आपका बैटर इससे हार्ड है तो आप इसमें मिल्क और भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसमें जो मिल्क यूज़ करना है वो नॉर्मल टेम्परेचर का हो। फ्रिज का ठंडा आपने कोई भी चीज़ इसमें फ्रिज की रखी हुई आपने यूज़ नहीं करनी। तो बैटर हमारा अब रेडी है माइक्रोवेव में जाने के लिए। अगर आप चाहें तो इसमें अब चॉकलेट चिप भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस वक्त मैं इसे सिंपल बना रही हूँ। अब हम इसे रखेंगे माइक्रोवेव में। माइक्रोवेव में रखने के बाद मैं इसे 1 मिनट का टाइम दूँगी। अच्छा, माइक्रोवेव का भी हर एक का टेम्परेचर टाइमिंग डिफरेंट होती है, लेकिन जो मेरा है ये तकरीबन 1 मिनट में इजीली बहुत अच्छा सा राइस कर देगा और परफेक्ट केक बनेगा। आप भी स्टार्ट में 1 मिनट लेके देखिएगा। अगर आपको लगे कि आपका केक अभी कम्प्लीटली तौर पर बेक नहीं हुआ या राइस नहीं हुआ तो आप इसे 2 मिनट का दे दीजिएगा। फर्स्ट टाइम करने के बाद आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपका माइक्रोवेव 1 मिनट ले रहा है या 2 मिनट। तो केक हमारा रेडी है। ट्राई करते हैं इसे कि हमारा कितना सॉफ्ट और फ्लफ़ी बना है। ये देखिए किस कदर स्पंजी और यमी बना है। इसे आप ज़रूर घर में ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपका मग केक भी इतना ही सॉफ्ट और यमी बना है। इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलेंगे एक अच्छी सी न्यू रेसिपी के साथ। अगर आपको मेरी ये रेसिपीज़ पसंद आई है तो आप इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।